वेलकम टू डेलीफाई यूट्यूब चैनल। हम क्या देखने वाले, तो पहले से कीबोर्ड अनबॉक्सिंग कर चुका हूँ। अभी फ़ोन से कनेक्ट करके आपको दिखा दूँगा। कैसा चलेगा। अभी इस वायर का सेंटीमीटर है, टोटल 160 सेंटीमीटर आ रहा है। आप स्केल से मोज सकते हैं। स्केल से 4 बार 4 टाइम्स 30 इंटू 4 120 सेंटीमीटर 120 सेंटीमीटर आता है इस वायर का लेंथ। कीबोर्ड काम करता है, नहीं देख सकते। एक कीबोर्ड का प्राइस है 239 रुपीज़ को परचेस किया था। कीबोर्ड का लिंक डिस्क्रिप्शन के नीचे है, आप क्लिक करके आप परचेस कर सकते हैं। जाएगा कीबोर्ड का प्राइस। आपको लिंक क्लिक करके ओपन किया तो आप परचेस करने के लिए गए तो आपको 210 रुपये पड़ेगा कीबोर्ड का प्राइस। साथ में कीबोर्ड का स्टैंड भी आता है। ओके, अभी हम कनेक्ट करते हैं। इसका प्राइस हो जाता है नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक है, कनेक्ट क्लिक करके आप परचेस किया तो 210 रुपये मिल जाता है। मैंने तो 239 रुपीज़ को परचेस किया था। ये OTG लगेगा, क्यों तो फ़ोन से कनेक्ट करना है ना। OTG लेंगे, OTG 60 रुपीज़ मिल जाता है आसपास दुकान में से। और हम क्या करेंगे, टाइप राइटिंग फ़ोन से कनेक्ट करके, फ़ोन में कैसा कनेक्ट करके टाइप राइटिंग प्रैक्टिस सीख सकते हैं। इसीलिए क्या करो, पहले प्ले स्टोर ओपन करके यहाँ जाके टाइपिंग टेस्ट ऐप आपको साइड में स्क्रीन में भी दिखा देगा। यहाँ आप यहाँ देख सकते हैं। अभी इस ऐप को इंस्टॉल मैंने कर चुका है, आप कर लेना इंस्टॉल। ओपन करने के बाद ओके, आपको ठीक से दिखा नहीं देगा, क्यों तो लाइट का शाइनिंग दिखा देगा। ओके, इस तरफ स्क्रीन होगा। ओके, थोड़ा लाइट का प्रॉब्लम दिखा देगा आपको, साइड में स्क्रीन में ठीक से दिखा देगा। ओके, अभी हम क्या कर लेते, कनेक्ट कर लेते हैं। ओके, कनेक्ट कर चुका हूँ। अभी वायर इस अंदर कनेक्ट करूँगा। यहाँ देखो लाइट आ जाएगा। लाइट आ गया तो ठीक से काम कर रहा है। ओके, अभी साइड में यहाँ देखो, साइड में ओके आके चला गया जल्दी से। अभी लिंक आ गया। यहाँ सेकेंड लाइट क्या होता है, सेकेंड लाइट तो कैप्स लॉक क्लिक करा तो लाइट हो जाएगा, शिफ्ट नहीं होगा। कैप्स लॉक। ओके, यहाँ तीसरा लाइट है, वो डाउनलोड फ़ोन में कुछ तो डाउनलोड कर रहे हैं, नहीं तो लैपटॉप से कुछ तो डाउनलोड कर रहा है। हम कर रहे हैं तो यहाँ दिखा देंगे डाउनलोड का ऑप्शन। ओके, अभी टाइप राइटिंग का सेट कर दिया हो। यह फ़ोन का स्टैंड है। ओके, आपको दिखा दे। ओके, ऐसा फ़ोन से दिखा दे रहा है, साइड में भी दिखा देगा आपको, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। अभी टाइप राइटिंग के लिए मैं ख़रीदा था, आपको टाइप राइटिंग भी सिखा देता हूँ। कुछ नहीं, सब कुछ कनेक्ट कर दिया। मेरा फ़ोन में ऑटोमेटिक OTG कनेक्ट हो जाता है। आपको फ़ोन में OTG नहीं कनेक्ट हो रहा तो सेटिंग में जाके ऊपर सर्च होगा, वहाँ जाके OTG टाइप करके आप सर्च करो, आपको OTG का ऑप्शन मिल जाएगा, वो ऑन करो। नहीं तो एनेबल डिसेबल दिखाएगा, आपको एनेबल करना है, ओपन हो जाता है बाद में। इस ऐप में आप कनेक्ट कर लेना। आप बिगिनर है तो क्या करो, साइड में जाओ, साइड में टाइपिंग का रूल्स। ओके, यहाँ आपको ठीक से दिखा दे रहा है ना, कौन सा फिंगर कहाँ क्लिक करना है। आपको साइड में यहाँ नीचे फ़ोटो लगा देता हूँ, आपको ठीक से दिखा देगा। ओके, ठीक से दिखा दे रहा है। यहाँ भी आपको स्क्रीन में दिखाया होगा, स्क्रीन रिकॉर्ड हो रहा है ना। ओके, स्क्रीन रिकॉर्ड हो रहा है। हम अभी बैक आ जाते हैं। लर्न टाइपिंग। अभी कनेक्ट करो हो। अभी क्या करना है, ऐसा टाइपिंग किया तो नहीं होगा, कुछ भी काम नहीं करेगा। आप क्या करें ना, पहले यहाँ क्लिक करो, कुछ तो एक वर्ड टाइप करने के बाद यहाँ चेंज होता है। चेंज होने के बाद आप टाइपिंग प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ देखो, ये होम रो बोलते हैं। पहला क्या करना है, ASDFGH ऐसा ही प्रैक्टिस करना है। बाद में यहाँ ठीक से हाथ नहीं आ रहा है। ओके, थोड़ा साइड में स्क्रीन ले तो बाद में क्या करना है, यह सेमी कॉलन यल में J के यहाँ। ओके, ऐसा है, ASDFGH। ओके, बाद में सेमी कॉलन यल KJH, फिर से ऐसा, बाद में ऐसा स्पेस ASDFG, फिर से F क्लिक कर दो। यहाँ इस हाथ में से कभी भी करना है। ये करने के बाद सेमी कॉलन LKJH, फिर से यहाँ
ऐसा ही थोड़ा प्रैक्टिस करो। ओके, पहला दिन है तो थोड़ा सा ऐसा प्रैक्टिस करना पड़ता है। ओके, कभी भी हाथ कैसा होना चाहिए। ओके, थोड़ा मुझे ठीक से करना नहीं आ रहा है। ओके, ए पोजीशन है, टाइप राइटिंग का पोजीशन ऐसा ही होता है। ऐसा करके टाइप राइटिंग नहीं करना है। टाइप राइटिंग का पोजीशन हैंड कभी भी ऐसा ही होना चाहिए, ऐसा नहीं ऐसा हाथ नीचे रख कर टाइप राइटिंग ऐसा भी नहीं करना, हाथ ऊपर ही होना चाहिए, तभी आप टाइप राइटिंग करो, तभी आपको टाइप राइटिंग स्पीड आएगा, प्रैक्टिस होगा अच्छे से। ओके, स्क्रीन के अंदर आ गया ना कीबोर्ड। ओके, आ गया है। टाइप राइटिंग प्रैक्टिस मैंने 32 मिस्टेक कर दिया, अगर कुछ तो बटन दबा दिया हो गए। यहाँ सबमिट बटन आएगा, सबमिट क्लिक कर दिया तो सबमिट हो जाता है। आप बिगिनर है ना, इसलिए आप बिगिनर ही सेलेक्ट कर लेना। ओके, बिगिनर है तो बिगिनर। होम रो बोल दिया, ये सब कुछ होम रो है। होम रो का प्रैक्टिस मिलेगा। होम रो का प्रैक्टिस क्या करना है, पहला यहाँ क्लिक करो, जे दबाओ, जे दबाने के बाद क्या होगा, सेमी कॉलन एल, फिर से यहाँ प्रैक्टिस करो। ओके, सेमी कॉलन एल, मुझे यहाँ ठीक से दबाना नहीं आ रहा क्यों, तो बीच में स्टैंड है, थोड़ा डिस्टर्बेंस हो रहा है मुझे। 10 दिन के लिए ऐसा प्रैक्टिस करो, बहुत सब कुछ मिस्टेक होगा। 10 दिन पहले 2-3 दिन से क्या करो, धीरे से करो, देख कर टाइप करो। ओके, 3 दिन तक ऐसा ही होगा, धीरे से टाइप करो। 10 दिन तक 2-3 दिन के लिए स्लो से करो, बाद में क्या करो, स्पीड बढ़ा देना, थोड़ा सा स्पीड बढ़ा देना, टाइपिंग भी कर लेना। 10 दिन के लिए ऐसा प्रैक्टिस करो। होम रो। ओके, होम रो होने के बाद यहाँ साइड में ऑप्शन आएगा, यहाँ होम रो के क्लिक करने के बाद टॉप रो सेलेक्ट कर लेना। ये बैक आता हूँ लेटर, होम रो, टॉप रो। ओके, टॉप स्टार्ट कर लेना, स्टार्ट करने के बाद टॉप रो क्यू यहाँ क्लिक करो, बाद में बैक करो, QEPP। मुझे यहाँ से ठीक यहाँ बीच में स्टैंड है इसलिए थोड़ा प्रॉब्लम है। ठीक, ऐसा ही टाइपिंग करो। टॉप रो, यहाँ से टॉप रो। 10 दिन के लिए कंटिन्यूस प्रैक्टिस करो, सुबह मिनिमम 1 आवर, डेली 1 आवर प्रैक्टिस कर लेना। इतना ही टॉप रो हो गया। नेक्स्ट डे अभी सबमिट करना पड़ेगा। सबमिट हो गया, कितना मिस्टेक कितना करेक्ट हुआ सब कुछ दिखा देता है। बाद में क्या करो, बॉटम रो कहा था, अभी JF दिखा दे रहा है आपको, क्या करो, यहाँ क्लिक करो, जे दबा दो। अभी दबाने के बाद क्या होगा, CM, बॉटम रो यहाँ दिखा देंगे, CM। ओके, टॉप रो कैसा टाइपिंग करना है, तो टॉप रो को थोड़ा दिखा देता हूँ। ओके, टॉप रो कैसा करना है, ये फर्स्ट बिगिनिंग होम रो होने के बाद टॉप रो के आ जाना, ये QWE और TGF। ओके, बाद में ऐसा क्लिक कर देना, बाद में क्या कर लेना, इस तरफ हैंड है ना, यहाँ करो POIUYH, ये हो गया टॉप रो का बटन। ऐसे ये इस छोटे फिंगर को सभी इस तरफ सब कुछ क्लिक करना पड़ता है, वो आदत हो जाएगा। बाद में बॉटम रो के लिए क्या करना है, इस फिंगर है ना, ये फिंगर, ये इसमें है ना फिंगर, ये ऐसा के लिए नीचे Z, D क्या है ना, यहाँ X। ओके, ऐसा टाइपिंग कर लेना। ओके, B तक जाना चाहिए, B इसका लाइन है, इस फिंगर का लाइन है। ओके, अभी YHN बॉटम रो, M भी इसका ही है, इसका पूरा इतना है। K का नीचे कमा, इसका नीचे एरो मार्क होगा, एरो मार्क के लिए ये बटन, ये हाई फिंगर यूज़ करना है, इस फिंगर, क्वेश्चन मार्क के लिए इस फिंगर। ओके, सब कुछ बाद में शिफ्ट ऐसा आदत हो जाता है, इस कंट्रोल भी कर सकते, शिफ्ट लगा के कैपिटल ये भी लगा सकते। इस तरफ आपको कुछ तो कैपिटल लेटर, लेफ्ट साइड में कुछ तो आपको कैपिटल लेटर स्पीड से आप टाइपिंग करते हैं, तब इस समय क्या करें, यहाँ शिफ्ट क्लिक करके यहाँ WE और कैप्स लेटर में हो जाएगा। नहीं तो आपको पूरा ही कैप्स लेटर में काम करना है, तो यहाँ कैप्स लेटर क्लिक करा तो
यहाँ कैप्स लेटर का लाइट ऑन हो जाता है, बाद में आप कैप्स लेटर टाइप कर सकते हैं। यहाँ भी कैप्स लेटर का दिखा देंगे। ओके, बॉटम रो, ऑल रो मतलब सब कुछ, इस कीबोर्ड में सब कुछ है ना, ये सब कुछ आ जाता है ऑल रो में। आपको टाइपराइटिंग घर बैठ के भी आप सीख सकते हैं। अभी जे दबा दिया, ऑल रोज क्लिक कर, ओके, अभी ऑल रोज आ गया, सब कुछ रोज आ गया, आपको दिखा दे रहा है ना। ओके, बाद में क्या है, बिगिनर कंप्लीट हो गया तो इंटरमीडिएट है, एक्सपीरियंस लेवल एडवांस लेवल का है। बाद में वर्ड प्रैक्टिस ट्रीटमेंट, ओके, वर्ड प्रैक्टिस वर्ड का आता है। बाद में क्या है, चैप्टर प्राइस, एक एक कैरेक्टर का आपको वर्ड प्रैक्टिस मिलेगा। नंबर प्रैक्टिस, सेंटेंस प्रैक्टिस, ऐसा पूरा सेंटेंस आ जाता है, सेंटेंस प्रैक्टिस। गिविंग एन एग्जाम्पल, या साइड में क्लिक किया तो टाइपिंग का रूल्स आपको दिखा देंगे। साइड में स्क्रीन में लगा देता हूँ, दिखा देंगे आपको क्या क्या टाइपिंग प्रैक्टिस का फिंगर है, कौन सा लेटर्स है, कौन सा नंबर है, आपको ठीक से पता चल जाएगा। ओके, इतना ही है। धन्यवाद। लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो, और बहुत वीडियोस आएगा एजुकेशन रिलेटेड। 10th+2 में स्टूडेंट कैसा हाई मार्क लेना है, नेक्स्ट वीडियो आएंगे।